टक टक। ऋषि पंजी जिंदाबाद, ऋषि पंजी जिंदाबाद, ऋषि पंजी जिंदाबाद। नमस्कार बीसी पंथ जी, हमारे गांव की महिलाओं की तरफ से आपको नमस्कार। सामाजिक कार्यकर्ता बीसी पंथ, आप जनता की समस्याओं को पूरा करवाते हुए आ रहे हो। अभी कुछ दिन पहले आपने इसका मामला उठाया था। आज यहाँ देखे, इस बारिश के मौसम में हमारी कब चली जाए जान, हमें नींद नहीं आ रही है। रात दिन जग रहे हैं। इसके वजह से हमारे बच्चे सो नहीं पा रहे हैं। मनगढ़ की तरह शायद हमारे साथ भी यही घटना हो सकती है। बीसी पंथ जी, इसमें हमको आपकी मदद चाहिए। इसके लिए हम आपसे प्रार्थना करते हैं कि आप हमारा निर्णय कर दीजिए। धन्यवाद। ऋषि पंजी जिंदाबाद, ऋषि पंजी जिंदाबाद। आदरणीय ऋषि पंजी, आपको हमारी तरफ से नमस्कार। हमारे गांव में भी जैसे पीपली मनगढ़ की घटना हो रही है, वैसे हमारे गांव में भी हो सकती है, क्योंकि हमारे मकान खड़िया खान से 10 मीटर दूरी में है। हमारा गांव पूरा बहने को जा रहा है। बारिश की वजह से इतने बड़े बड़े पत्थर नीचे को आ रहे हैं, बड़े बड़े मिट्टियों के चट्टाने नीचे को आ रहे हैं। आप हमारी मदद कीजिए, एक बार आके हम महिलाओं की तरफ से